Hi everyone, welcome to the class. Am I visible and audible? Please confirm once, am I visible and audible? Good afternoon, all the people who have come to the class. यस आई होप आप सबको आज का क्लास का स्केड्यूल मिल गया होगा. आज हम लोग दो सेशंस करेंगे जामिया के पेपर पे. टुडे अभी 12 PM को एक क्लास है, दूसरी क्लास इज एट 11 PM नाइट. सो नाइट वाले क्लास पे भी सबको आना है. मैं सारे क्लासेस, सारे बैटल ऑफ एमसीक्यू सीरीज को अपने चैनल यूट्यूब में प्लेलिस्ट में सारा एक साथ आई हैव केप्ट. सो इफ यू पीपल डू नॉट वॉच इट लाइव, यू वॉन्ट टू वॉच इट लेटर, गो टू अंतरा स्क्वाड, ओपन द यूट्यूब प्लेलिस्ट एंड यू कैन एक्सेस ऑल द वीडियोस दैट यू पीपल हैव मिस्ड. यस, सो टुडे देर आर सम रियली इजी क्वेश्चंस. दे आर शॉर्ट क्वेश्चंस, इजी क्वेश्चंस, बट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑफ जामिया पेपर 2016. अब अभी के सेशन में हम लोग 2016 का पेपर सॉल्व करेंगे. दे आर वेरी इजी. देर आर 100 क्वेश्चंस यू पीपल नीड टू सॉल्व विथ मी एंड टुवर्ड्स द एंड यू कैन टेल मी व्हाट आर योर स्कोर्स और एनी क्वेश्चंस यू पीपल हैव योर डाउट्स ऑन. दो स्टूडेंट्स हु आर अटेंडिंग माय क्लास फॉर द फर्स्ट टाइम, माय नेम इज अंतरा चक्रवर्ती. आई एम इंडियाज नंबर वन रैंक टीचर फॉर UGC नेट सोशियोलॉजी और एनी अदर एग्जाम रिलेटेड टू सोशियोलॉजी. माई Full batch on Unacademy Plus is already running. It has started on 19th May. Those students who want to join for the upcoming exams, you can do so. All you need to do is to go to Unacademy, go to NTA UGC NET category, select the Plus subscription and the referral code Antara Chak, which can give you a 10% discount. Clear? So I think all the students have already come. Abhi hum log shuru kar dete hain hamara MCQ session solving. Agar kahi pe bhi kuch bhi doubt hai, you can always ask me. But remember guys, ब्लेटेंटली क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना है, ब्लाइंडली हम लोग नहीं करेंगे क्वेश्चन सॉल्व. अगर कोई भी चीज नहीं समझ में आती है, यू ऑलवेज कैन आस्क मी. So try and ask me rather than giving wrong answers, which I never like, and always tell my students to give correct answer in these. Jamia ka exam abhi August ko scheduled hai, isliye priority basis pe hum log abhi Jamia ka paper solve kar rahe hain, so that you people get an idea kis tarike ke questions hamare puche jate hain. Clear? Question number one is asking you avoidance and joking relationship. Ye sare terms kya hote hain? Kinship usage, kinship terminology, descent and lineage. This is a topic we study in family, marriage and kinship. The correct answer is kinship usage. Avoidance yani ki jab relatives ko aapko thoda maintain karna hai distance, you need to maintain certain kind of avoidance. Joking relationship means jahan pe aap bahut sare jokes crack kar sakte ho, jaise devar bhabhi aur jija sali relationships. In avoidance you need to maintain certain distance, for example father-in-law, daughter-in-law, etc. किनशिप टर्मिनोलॉजी नहीं होगा. किनशिप टर्मिनोलॉजी में हम लोग डिस्क्रिप्टिव और क्लासिफिकेटरी के बारे में पढ़ते हैं, विच वॉज गिवन बाय LH मॉर्गन. किसको क्या बुलाना है उसके बेसिस पे मॉर्गन ने दो टाइप्स दिया था, डिस्क्रिप्टिव एंड क्लासिफिकेटरी. सो हियर इट विल नॉट गेट अप्लाइड. नेक्स्ट, अनुलोमा एंड प्रतिलोमा आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैरिज, फैमिली, किनशिप, एजुकेशन. वेरी इजी क्वेश्चन. अनुलोमा मीन्स hypergamy, pratiloma means hypogamy. These are different types of marriages in our society. Yes. Question number three, again a very easy question. Let me see how many of you can answer this. It involves an investment of capital. यानी कि आप capital invest करते हो जहां पे आप commodities produce कर रहे होते हो, with the aim of maximizing profit, that you invest capital again and again so that with every step you can increase your profit. What is this phenomena called? Private property, commodity, capitalism, market. Very good. This is nothing but the idea of capitalism. Capitalism में हम लोग पैसे invest करते हैं, फिर से जो profit मिलता है उसे next step में फिर से invest करते हैं. So it's a very easy question. Question number four, read it very carefully. This is a particular type of social inequality. एक ऐसा type of social inequality जहां पे हम अलग अलग social groups को rank करते हैं one above the another in terms of prestige and wealth. यहाँ पे हम groups को पहले divide करते हैं, फिर एक दूसरे को rank करते हैं. That means first में ये आएगा, second, third,
फोर्थ लाइक दैट. व्हेनेवर वी डिवाइड पीपल, नॉट जस्ट डिविजन बट ऑल्सो गिव रैंकिंग टू दैट, द करेक्ट आंसर इज सोशल स्ट्रैटिफिकेशन. दिस इज अ ब्रीफ डेफिनेशन ऑफ सोशल स्ट्रैटिफिकेशन स्टूडेंट, सो प्लीज डोंट टेक इट लाइटली. क्वेश्चन नंबर 5, द कॉन्सेप्ट ऑफ सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन वॉज डिस्क्राइब्ड बाई हू? कार्ल मार्क्स, एंथनी गिडेंस, मैक्स वेबर, सी डब्ल्यू मिल्स. वेरी इजी क्वेश्चन, मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ. आज के 100 क्वेश्चन में मुझे सारे स्टूडेंट्स 100 ऑन 100 चाहिए, बिकॉज दीज क्वेश्चन आर वेरी इंपॉर्टेंट प्लस वेरी इजी. द करेक्ट आंसर इज सी, राइट, मिल्स. वेरी गुड. नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ लॉन्ग क्वेश्चन. मैं चाहती हूँ कि सारे स्टूडेंट्स इसे ध्यान से पहले पढ़े, उसके बाद आंसर करें. डोंट बी इन अ हरी. इट्स अ बिलीफ ऑफ सुपीरियोरिटी ऑफ रैशनल थॉट ओवर इमोशन, कि लोग इमोशन से ज्यादा रैशनैलिटी को वैल्यू कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी और साइंस को ज्यादा वैल्यू कर रहे हैं, एबिलिटी एंड द राइट्स ऑफ ह्यूमंस टू शेप देयर ओन लाइफ, रिलायंस अपॉन मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, ज्यादा से ज्यादा जो इंडस्ट्री फैक्ट्रीज होते हैं उन पे ज्यादा फोकस हो रही है. सो रैशनैलिटी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इंडस्ट्रीज, ये सारी चीजें किसके फोकल पॉइंट है? मॉडर्निटी, पोस्ट मॉडर्निटी, प्री मॉडर्न, ट्रेडिशनल. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज मॉडर्निटी. बहुत सारे स्टूडेंट्स बी बता रहे हैं. पोस्ट मॉडर्निटी नहीं होगा गाइज. मॉडर्निटी का जमाना जब आया था तभी तो रैशनैलिटी पे फोकस आया था. पोस्ट मॉडर्न या फिर पोस्ट इंडस्ट्रियल में मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री नहीं लेकिन सर्विस इंडस्ट्री का फोकस होता है. सी दिस इज हाउ यू मेक मिस्टेक. सर्विस इंडस्ट्री पोस्ट मॉडर्न या फिर पोस्ट इंडस्ट्रियल में होता है. मैन्युफैक्चरिंग में इट इज मैन्युफैक्चरिंग, सॉरी आई मीन टू से मॉडर्निटी में इट इज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर. क्लियर? सो बेसिक क्वेश्चंस में अगर गलती करेंगे तो कैसे होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको तो आप लोग गलत नहीं कर सकते. वी हैव डन दिस इन फाउंडेशन क्लासेस, सो रीड इट केयरफुली. दे प्रोवाइड जनरल गाइडलाइंस फॉर बिहेवियर, ऑल्सो प्रोवाइड ओवरऑल बिलीव्स अबाउट गुड, बैड, डिजायरेबल, अनडिजायरेबल. पूरे क्वेश्चन में कीवर्ड्स भरा पड़ा है. ये सारे कीवर्ड्स मैंने आप लोगों के साथ फाउंडेशन क्लास में किया है. नॉर्म्स, वैल्यूज, रोल्स, फंक्शंस. वेरी गुड, आई एम वेरी ग्लैड आप लोगों ने क्लासेस देखी है. दो स्टूडेंट्स जिन्होंने फाउंडेशन क्लासेस नहीं देखी है, गो टू अनअकैडमी. अनअकैडमी में जाके मेरे प्रोफाइल में जाओ. मेरे प्रोफाइल में जाने के बाद ओपन स्पेशल क्लासेस. सारे के सारे स्पेशल क्लासेस आर वेरी इंपॉर्टेंट, सारे फ्री हैं. फाउंडेशन टू सोशियोलॉजी मैंने फ्री लाइव क्लासेस में पढ़ाया है, सो वॉच दोस. नेक्स्ट, किसने एथनोग्राफिक स्टडी किया था ट्रोब्रियन आइलैंड्स पे, और उन्होंने ये किताब भी लिखा था आर्गोनॉट्स ऑफ वेस्टर्न पैसिफिक? मैलिनोस्की, ब्राउन, डर्कहाइम, मैनहाइम. वेरी इजी क्वेश्चन, द करेक्ट आंसर इज मैलिनोस्की. काफी टाइम स्टूडेंट्स को कंफ्यूज किया जाता है. रिमेंबर, मैलिनोस्की ने कोई किताब नहीं लिखा है ट्रोब्रियन आइलैंडर्स बोल के. ट्रोब्रियन आइलैंडर्स बोल के जो किताब है वो बहुत बाद में जेपीएस ओबेरॉय के साथ आता है, पर उनके बुक का नाम जहां पे उन्होंने ट्रोब्रियन आइलैंडर्स के बारे में कहा था इज द आर्गोनॉट्स ऑफ वेस्टर्न पैसिफिक. नेक्स्ट, इट्स अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ रिसर्च टेक्निक जहां पे आप स्टैंडर्डाइज डेटा कलेक्ट करते हो फ्रॉम अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल. बहुत सारे लोगों से आप स्टैंडर्डाइज डेटा कलेक्ट करते हो इन अ स्टैटिस्टिकल फॉर्म. उसे हम क्या बोलेंगे? पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन, फोकस ग्रुप इंटरव्यू, सर्वे, नैरेटिव्स. वेरी इजी क्वेश्चन, यस, वेरी गुड, वेरी गुड. द करेक्ट आंसर इज सर्वे. सर्वे का फीचर ही है कि लार्ज डेटा, जब बहुत सारे लोगों से हमें डेटा कलेक्ट करना होता है हम सर्वे करते हैं, जबकि बाकी सारे ऑप्शंस आर स्मॉल स्केल. कम लोगों से डेटा कलेक्ट करना हो तो हम पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन, फोकस्ड ग्रुप और नैरेटिव्स कर सकते हैं, बट नॉट विथ लार्ज डेटा. क्वेश्चन नंबर 10, ये किसने कहा था कि नेशन इज नथिंग बट एन इमेजिन्ड कम्युनिटी? इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रॉम कीवर्ड्स. दो स्टूडेंट्स हु हैव नॉट वॉच्ड द कीवर्ड्स क्लास, डोंट वरी, आई विल होल्ड अ मैराथन सेशन ऑन कीवर्ड्स वेरी रिसेंटली. वेरी गुड, वेरी गुड. द करेक्ट आंसर इज बेनेडिक्ट एंडरसन. इनफैक्ट उनका एक किताब भी है बाय द नेम Nations as Imagined Communities. Next, इनमें से किसको हम लोग सोशल कंस्ट्रक्शन मानेंगे, यानी कि जिसको सोसाइटी ने क्रिएट किया है? ह्यूमन बींग्स, जेंडर, एनिमल किंगडम, नेचर. वेरी इजी क्वेश्चन,
जेंडर, वेरी गुड. आई वॉन्ट ऑल द स्टूडेंट्स टू गिव मी फास्टर आंसर सो दैट हम लोग कम से कम टाइम में 100 क्वेश्चन खत्म कर सके. समाज द्वारा क्रिएटेड इनमें से बस जेंडर है, बाकी ह्यूमन बींग्स, एनिमल किंगडम, नेचर, ये सब तो बायोलॉजिकल होता है. दीज आर ओवर सिंप्लीफाइड और अनट्रू जनरलाइजेशन ऑफ सोशल ग्रुप्स. यानी किसी सामाजिक ग्रुप के बारे में अगर आप कुछ अनट्रू, जो कि सच नहीं है, आप जनरलाइज बिलीव होल्ड कर रहे हो, ओवर सिंप्लीफाइड, ज्यादा ही आपने जनरलाइज कर दिया, उसे हम क्या बोलते हैं? रेसिज्म, एथनिसिटी, नेशन, स्टीरियोटाइप्स. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज स्टीरियोटाइप्स. हम लोग स्टीरियोटाइप्स उसे बोलते हैं. फॉर एग्जाम्पल्स, गर्ल्स कैन नॉट ड्राइव. ये स्टेटमेंट एक स्टीरियोटाइप का एग्जाम्पल है कि लड़कियों को तो गाड़ी चलाना नहीं आता. So these are oversimplified and untrue generalized statements. Next, in a particular group which an individual admires or aspires to be a part of it, he or she also becomes psychologically attached to it. यानी कि मान लो आप इस ग्रुप से बिलोंग करते हो, लेकिन आपको इस ग्रुप जैसा बनना है. उस ग्रुप को हम क्या बोलते हैं? रेफरेंस ग्रुप, क्लोज ग्रुप, ओपन ग्रुप, सोशल ग्रुप. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज रेफरेंस ग्रुप, जिनके जैसा हम लोग बनने की कोशिश करते हैं. नेक्स्ट, हु डिफाइंड प्रोसेसेस सच एज ब्राह्मिनाइजेशन, वेस्टर्नाइजेशन, संस्कृताइजेशन. वेरी इजी क्वेश्चन, इंडियन कॉन्टेक्स्ट में इन तीनों टर्म्स के साथ किसने डील किया था? वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज M.N. श्रीनिवास. अच्छा, वन मोर थिंग गाइज, ये भी याद रखो कि रेफरेंस ग्रुप को सबसे पहले हर्बर्ट हाइमन ने दिया था. बहुत सारे स्टूडेंट्स गलती करते हैं मर्टन, लेटर बाद में मर्टन ने इस पे काम किया है. सबसे पहला ये हर्बर्ट हाइमन से आता है. क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन, हम लोग क्रिकेट क्लब को कौन से एग्जाम्पल में रखेंगे? इंस्टीट्यूशन, ग्रुप, नॉर्म, वैल्यू. एक क्रिकेट क्लब अगर है तो वो किसके एग्जाम्पल में आएगा? इंस्टीट्यूशन, ग्रुप, नॉर्म, वैल्यू. बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन को भी गलत किया था लास्ट बैच में. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज ग्रुप. सोशल इंस्टीट्यूशन का लैंग्वेज ये नहीं होता है. वेरी गुड, ये एक तरीके का ग्रुप है जहां पे एक क्रिकेट क्लब अपने ग्रुप मेंबर्स के साथ शेयर करते हैं. इंस्टीट्यूशन नहीं होता है. इंस्टीट्यूशन के एग्जाम्पल्स हो गए मैरिज, किनशिप, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं इंस्टीट्यूशन के. नेक्स्ट, खाप पंचायत इंडिया में ज्यादातर कौन से स्टेट में दिखाई देता है? कर्नाटका, असम, हरियाणा, जम्मू एंड कश्मीर. कौन से स्टेट में ज्यादा से ज्यादा हमें खाप पंचायत देखने को मिलता है? वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज हरियाणा. नेक्स्ट, इन टर्म्स ऑफ लैंग्वेज दे आर बीइंग कैटेगराइज्ड इनटू फोर टाइप्स, इंडो आर्यन, द्रविडियन, ऑस्ट्रिक, टिबेटो बर्मन. इसे हम लोग किस में रखेंगे? कास्ट, सेक्ट, ट्राइब, रीजन. ये क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि लैंग्वेज के बेसिस पे हम इस ग्रुप को चार टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं, इंडो आर्यन, द्रविडियन, ऑस्ट्रिक, टिबेटो बर्मन. ये रिसेंटली मैंने प्लस के क्लास में किया था. आई होप यू पीपल रिकॉल. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज ट्राइब. हम लोग इंडिया के ट्राइब्स को अगर लैंग्वेज के बेसिस के डिवाइड करेंगे, हम लोग ये फोर टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं. ओके, वेरी गुड. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18. इट इज अ टाइप ऑफ सिस्टम जहां पे मेंबर्स ऑफ अ ग्रुप और कम्युनिटी पार्टिसिपेट कलेक्टिवली इन टेकिंग मेजर डिसीशन. एक ग्रुप के मेंबर्स कलेक्टिवली मेजर डिसीशंस लेते हैं, उसे हम क्या बोलेंगे? मोनार्की, पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी, ओलिगार्की. टेल मी क्या होगा इसका? कलेक्टिवली सब लोग मिलकर पार्टिसिपेट करके डिसीशन ले रहे हैं. वेरी इजी क्वेश्चन. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी, जहां पे ग्रुप के सारे कम्युनिटी के मेंबर्स एक साथ मिलकर डिसीशन लेते हैं. यस, वेरी गुड. मोनार्की यानी कि एक इंसान, वन पर्सन और फैमिली. ओलिगार्की मींस अ फ्यू एलीट पीपल, कुछ एलीट लोग मिलके ही अगर डिसीशन ले रहे हैं. ब्यूरोक्रेसी हैज नथिंग टू डू विद द टाइप ऑफ गवर्नमेंट. क्वेश्चन नंबर 19. इनमें से कौन सा इज नॉट एन एग्जाम्पल ऑफ ए ट्राइब? गोंड, जारावा, वोक्कालिगास, माल, पहाड़िया. इनमें से कौन सा एक ट्राइब नहीं है? वेरी इजी क्वेश्चन. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज वोक्कालिगास, क्योंकि ये एक तरीके का डोमिनेंट कास्ट है फ्रॉम द स्टेट ऑफ कर्नाटका. वेरी गुड, कर्नाटका स्टेट का एक डोमिनेंट कास्ट है. नेक्स्ट,
क्वेश्चन नंबर 20 आपसे पूछ रहा है, इनमें से कौन से डोमिनेंट कास्ट के बारे में एम एन श्रीनिवास ने नहीं कहा था? एम एन श्रीनिवास नेवर टॉक्स अबाउट दिस पर्टिकुलर डोमिनेंट कास्ट। जाट्स, मराठास, पाटीदार्स, मुंडास। अगर आपको नहीं भी पता है तो भी आप आंसर गेस कर सकते हो। वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज मुंडा, क्योंकि मुंडा तो एक ट्राइब हो गया ना, ये डोमिनेंट कास्ट तो नहीं है। वेरी गुड, लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन। She was the first headmistress of country's first school for girls in Pune. She devoted her life for educating Shudras and Ati Shudras. ये जो औरत है ये हमारे इंडिया की फर्स्ट हेडमिस्ट्रेस थी स्कूल की, गर्ल्स स्कूल की, जो कि पुणे में खुला था, और इन्होंने अपना पूरा लाइफ शूद्रास और अति शूद्रास के लिए डिवोट कर दिया था। सावित्री बाई फूले, पंडिता रामाबाई, सरोजनी नायडू, एनी बेसेंट। वेरी इजी क्वेश्चन, द करेक्ट आंसर इज सावित्री बाई फूले। इनफैक्ट आफ्टर हर रिसेंटली हमारा कुछ साल पहले पुणे यूनिवर्सिटी का नाम भी चेंज करके अभी सावित्री बाई फूले पुणे यूनिवर्सिटी हो चुका है। यस, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर 22, इनमें से कौन सा सोशियोलॉजिस्ट है जिन्होंने सोशल एक्शन पर्सपेक्टिव में वर्स्टीहन पे फोकस किया था? ये वर्स्टीहन वर्ड कौन से थिंकर का की वर्ड है? वर्स्टीहन का मतलब है इंटरप्रिटेशन। सो हु टॉक्स अबाउट वर्स्टीहन, टेल मी। बहुत इजी क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स, पीटर बर्जर, रैटक्लिफ ब्राउन, मैक्स वेबर। वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज मैक्स वेबर। कोई भी इंसान जिन्होंने मेरा 26 थिंकर्स वाला वीडियो देखा है, आपको ये आंसर पता होगा। जिन स्टूडेंट्स ने नहीं देखा है प्लीज देखो, उसमें सारे इंपॉर्टेंट थिंकर्स के कीवर्ड्स हैं। क्वेश्चन नंबर 23, लुकिंग ग्लास सेल्फ थियरी किसने दिया था? सी एच कूली, एम एच मीड, एंथनी गिडेंस, स्पेंसर। वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज सी एच कूली। ऑल्सो याद रखना, एम एच मीड बोल के कोई इंसान नहीं है, ये जी एच मीड है। क्लियर? ओके, लेट्स सी द नेक्स्ट वन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि इनमें से जेमेन शाफ्ट और जेसिल शाफ्ट में किसने काम किया था? अगेन फाउंडेशन क्लासेस वी हैव डन दिस। जॉर्ज जिमेल, मैक्स वेबर, फर्डिनेंड टॉनिस, टेलकट पार्सन्स। वेरी इजी क्वेश्चन, द करेक्ट आंसर इज फर्डिनेंड टॉनिस, हु गिव्स द कॉन्सेप्ट ऑफ जेमेन शाफ्ट यानी कि कम्युनिटी, जेसिल शाफ्ट यानी कि सोसाइटी या फिर एसोसिएशन। लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ। मिडिल रेंज थियरी किसने दिया था? कार्ल पॉपर, गेलनर, डर्खाइम, मार्टिन। वेरी इजी, फिर से वही 26 थिंकर्स के कीवर्ड से ये क्वेश्चन है। मिडिल रेंज थियरी वॉज गिवन बाय आर के मार्टिन एज अ क्रिटिसिज्म टू पार्सन्स ग्रैंड थियरी। पार्सन्स के ग्रैंड थियरी के क्रिटिसिज्म में जाके उन्होंने मिडिल रेंज थियरी दिया था। क्वेश्चन नंबर 26, हु मेड अ डिस्टिंक्शन बिटवीन मैकेनिकल एंड ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी? वेरी इजी क्वेश्चन, स्पेंसर, हेनरी मेन, टॉनिस, इमाइल डर्खाइम। वेरी वेरी इजी क्वेश्चंस, ये सारे क्वेश्चंस बहुत आसान है, तो प्लीज मैं चाहती हूँ कि आप लोग 100 on 100 लाए। वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज इमाइल डर्खाइम। नेक्स्ट, ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़ो फिर आंसर करो। इट रेफर्स टू द कंपोनेंट्स ऑफ एक्यूमुलेटेड रिसोर्सेस, मटेरियल और इमटेरियल, व्हिच पीपल इनहेरिट, एम्प्लॉय, ट्रांसम्यूट, ऐड एंड ट्रांसमिट। ये वो रिसोर्सेस होते हैं जो हम इकट्ठा करते हैं, मटेरियल फॉर्म में भी होता है, इमटेरियल फॉर्म में भी होता है, हम इनहेरिट करते हैं, सीखते हैं और अपने नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसमिट भी करते हैं। वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज नंबर ए, कल्चर। वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर 28, ध्यान से पहले पढ़ो फिर आंसर करो। इट इज कंसीव्ड इन टर्म्स ऑफ कंट्रोल ऑफ मैन ओवर थिंग्स। इंसान इन चीजों को कंट्रोल करता है और इसी कंट्रोल को सोसाइटी रिकॉग्नाइज भी करता है। काफी टाइम ये कंट्रोल परमानेंट होता है, काफी टाइम एक्सक्लूसिव होता है, प्राइवेट भी हो सकता है, कॉमन भी हो सकता है। वेरी इजी क्वेश्चन, द करेक्ट आंसर इज प्रॉपर्टी। इंसान प्रॉपर्टी को कंट्रोल करता है, प्रॉपर्टी कंट्रोल करना परमानेंट भी हो सकता है, एक्सक्लूसिव हो सकता है, इट कैन बी प्राइवेट और इट कैन बी कॉमन और इंडिविजुअल बेस्ड एज वेल। यस, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर 29, क्लास, स्टेटस और पार्टी पे इनमें से किसने डिफरेंस या फिर अपना थियरी बताया था? मैक्स वेबर, इमाइल डर्खाइम, कार्ल मार्क्स, किन्सले डेविस एंड विल्बर्ट मूर। वेरी इजी क्वेश्चन, इसे हम लोग ट्राइपार्टाइट या फिर ट्रिनिटेरियन थियरी ऑफ सोशल स्ट्रैटिफिकेशन भी बोलते हैं। वेरी इजी क्वेश्चन,
करेक्ट आंसर इज मैक्स वेबर। क्लास का कीवर्ड है वेल्थ, स्टेटस का कीवर्ड है प्रेस्टीज और ऑनर, पार्टी का कीवर्ड है पावर। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्ट्रीट कॉर्नर सोसाइटी किसने लिखा था? डेविड रीजमैन, लेवी ब्रूल, डब्ल्यू एच व्हाइट, कार्ल मैनहाइम। स्ट्रीट कॉर्नर सोसाइटी इज अ वेरी फेमस बुक वी स्टडी इन रिसर्च मेथोडोलॉजी फॉर पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन। वेरी गुड, पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन में उन्होंने बॉस्टन में ये स्टडी किया था, एक इटालियन स्लम में। ये सारे डिटेल्स भी याद रखो। द करेक्ट आंसर इज विलियम फुटवाइट। नेक्स्ट, असेंबली लाइन जो शब्द है ये किसके साथ एसोसिएटेड है? मीडिया हाउस, फैक्ट्री, बीड़ी मेकिंग, एग्रीकल्चर। असेंबली लाइन शब्द हमें कहाँ दिखाई देता है? वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज फैक्ट्री, क्योंकि असेंबली लाइन जब टेलरिज्म आया था तब टेलरिज्म के हिसाब से हम देखते हैं कि लोग असेंबली लाइन में या फिर कन्वेयर बेल्ट में प्रोडक्शन कर रहे थे। यस, क्वेश्चन नंबर 32, द पॉलिसी ऑफ एपार्थाइड इन साउथ अफ्रीका वाज रिलेटेड टू। जो अफ्रीका में एपार्थाइड सिस्टम हुआ करता था वो किस चीज के साथ रिलेटेड था? अनटचेबिलिटी, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन, सेपरेशन ऑफ रेसेस, सोशल इनइक्वालिटी। साउथ अफ्रीका का एपार्थाइड सिस्टम किस चीज के साथ रिलेटेड था? वेरी गुड, वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज सेपरेशन ऑफ रेसेस। याद रखना, एपार्थाइड सिस्टम रेशियल सेग्रीगेशन को कहा जाता है, जहां पे ब्लैक्स और व्हाइट्स को एक साथ रहना अलाउड नहीं था, सारे चीजें अलग अलग हुआ करते थे। ओके, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर 33, When things that are earlier not traded in the markets become commodities, उसे हम क्या बोलते हैं? For example, kidney. पहले kidney आपको या फिर blood दुकान में जाएंगे तो नहीं मिलेगा, लेकिन आजकल kidney, blood ये सब हमें दुकान में मिल सकता है क्योंकि ये commodities हो चुके हैं। इस process को क्या कहा जाता है? Consumption, capitalism, commercialization, commodification, क्या होगा? वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज कमोडिफिकेशन। इसे हम लोग कमोडिटाइजेशन भी बोलते हैं, कमोडिटाइजेशन के नाम से भी जाना जाता है। जो पहले कमोडिटीज नहीं होते थे, नाउ दे आर कमोडिटीज। क्लियर? दो स्टूडेंट्स वर आस्किंग, बैटल ऑफ ब्रेन सीरीज हमारे बीच में कुछ क्लासेस मिस हो गए थे बिकॉज आई वॉज नॉट वेल, सो डोंट वरी अबाउट दैट। जो भी क्लासेस अभी होते रहेंगे मैं प्ले लिस्ट में एड करती रहूंगी, सो कीप वॉचिंग, डोंट लुक एट द नंबर ऑफ द क्लास, just keep on attending all the classes that I share with you people. Next question, ध्यान से पहले question को पढ़ो। It is a large scale, peculiar sort of community founded on the basis of common cultural, historical, political institutions. यानी कि ये एक ऐसा community है जहाँ पे लोगों का common culture, history, ethnicity ये सब common होता है। वो कौन सा term है? State, nation, identity, citizen. Very good, very good. Question number 34, maximum of you are giving correct answer. The correct answer is nation. Nation एक ऐसा community होता है जहां पे ये सारे चीजें common होते हैं. Yes, very good. Let's see the next one now. Question number 35 आपसे ये पूछ रहा है कि ये जो मारवाड़ी word है, ये मारवाड़ी किस चीज का example है? Tribe, caste, business community, religious groups. इस क्वेश्चन में बहुत सारे स्टूडेंट्स लास्ट टाइम भी कंफ्यूज किया था। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। मारवाड़ी, अगर आप लोगों को नहीं पता, लेट मी टेल यू, मारवाड़ी कोई कास्ट नहीं होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसे कास्ट बोलते हैं। मारवाड़ी एक कम्युनिटी होता है विच स्पेसिफिकली बिलोंग टू द रीजन ऑफ मारवाड़, और उनका जो बहुत सालों से जो उनका ऑक्यूपेशन रहा है वो बिजनेस का रहा है, इसलिए वी टेल देम एज अ बिजनेस कम्युनिटी, दे आर नॉट कास्ट ग्रुप्स। क्लियर? नाउ, इफ द नंबर ऑफ डेथ ऑफ बेबीज बिफोर द एज ऑफ 1 ईयर पर 1000 लाइफ बर्थ्स है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? ध्यान से देखो, यानी कि नंबर ऑफ बेबीज जो 1 साल होने से पहले ही पर 1000 लाइफ बर्ड्स के अनुसार जो मर जाते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? बेबी मोर्टैलिटी, इन्फेंट मोर्टैलिटी, मॉर्बिडिटी, डेथ रेट। वेरी गुड,
वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज इन्फेंट मोर्टैलिटी. वेरी गुड, आई एम वेरी ग्लैड आज इतने सारे स्टूडेंट्स क्लास में आए. मैं चाहती हूँ कि रात के 11 बजे के क्लास में भी इतने ही सारे स्टूडेंट्स आने चाहिए. ओके, इट विल बी फन नाइट क्लास. नेक्स्ट, द थियरी ऑफ कम्युनिकेटिव एक्शन वॉज गिवन बाई हु. जो भी लोगों ने मेरा की वर्ड का क्लास देखा है, यू कैनॉट मेक मिस्टेक इन दिस. कम्युनिकेटिव एक्शन का थियरी किसने दिया था? जिन लोगों ने नहीं देखा, 26 थिंकर्स का कीवर्ड वीडियो जाके आज ही देखो. सारे थिंकर्स के इंपॉर्टेंट थियरीज के नाम मैंने बताए हैं. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज यार्गेन हेबरमास. वेरी गुड. नेक्स्ट, हु डिफाइंड द ड्रामाटर्जिकल एनालिसिस. ड्रामाटर्जिकल एनालिसिस या फिर ड्रामाटर्जी का थियरी किसने दिया था? वेरी इजी, हर्बर्ट ब्लूमर, एरविन गॉफमैन, पॉल एटवेल, एल्फ्रेड शूट्स. वेरी वेरी इजी क्वेश्चन. Yes, very good. The correct answer is Erwin Goffman. I hope these are also helping you revise your concepts. Now, Gunnar Myrdal is a very very famous economist जिन्होंने South Asian countries पे study करने के बाद एक किताब लिखा था. उस किताब का नाम क्या है? Indian cities, Asian drama, third world welfare cities. Also जिनको नहीं पता, इन्होंने सॉफ्ट स्टेट बोल के कॉन्सेप्ट भी दिया था इसी बुक में. उन्होंने साउथ एशियन कंट्रीज को सॉफ्ट स्टेट बुलाया था. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज एशियन ड्रामा. नेक्स्ट, लिटिल और ग्रेट ट्रेडिशन के बीच सबसे पहला डिफरेंस किसने दिया था? रॉबर्ट रेडफील्ड, मिल्टन सिंगर, लुई दुमो, एल्फ्रेड शूट्स. वेरी इजी क्वेश्चन. लिटिल और ग्रेट ट्रेडिशन के बारे में सबसे पहले डिफरेंस किसने दिया था? रॉबर्ट रेडफील्ड, मिल्टन सिंगर, लुई दुमो, एल्फ्रेड शूट्स. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज रॉबर्ट रेडफील्ड. मिल्टन सिंगर तो इनके स्टूडेंट है जिन्होंने बाद में इनका कॉन्सेप्ट यूज किया था. नेक्स्ट, पॉजिटिविज्म जो वर्ड है इसको कॉइन किसने किया था? सी डब्ल्यू मिल्स, आर के मर्टिन, ऑगस्ट कोट, कार्ल मार्क्स. पॉजिटिविज्म शब्द हम किस इंसान से स्टार्ट करते हैं? वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज ऑगस्ट कोट. वेरी इजी एंड वेरी गुड क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 42 को पहले ध्यान से पढ़ो, उसके बाद आंसर करो. डू नॉट बी इन अ हरी. इट्स अ हायरार्किकल ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर जो कि रैशनली डिजाइन किया जाता है. मैनी पीपल वर्क टूगेदर फॉर लार्ज स्केल एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क एंड गोल्स. इसमें हायरार्की है, लोग रैशनली अपने आप को ऑर्गेनाइज करते हैं, बहुत सारे लोग एक साथ मिलकर काम करते हैं. ब्यूरोक्रेसी, ऑर्गेनाइजेशन, एसोसिएशन, बिजनेस. ऑल्सो टेल मी ये टर्म किसने दिया है? वेरी इजी क्वेश्चन. आई डोंट वॉन्ट एनी ऑफ यू टू गो रॉन्ग इन दिस. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज ब्यूरोक्रेसी, कमिंग फ्रॉम मैक्स वेबर. ये सारे के सारे फीचर्स ऑफ ब्यूरोक्रेसी है. नेक्स्ट, हु प्रोपाउंडेड द थियरी ऑफ सोशल डार्विनिज्म. अगेन समथिंग फ्रॉम द फाउंडेशन क्लास. हमने फाउंडेशन क्लास में ही ये किया था. वेरी गुड, इमाइल डर्कहाइम, टर्नर, पार्किन, हर्बर्ट स्पेंसर. हर्बर्ट स्पेंसर ने डार्विन से अपना थियरी लेके उन्होंने सोसाइटी में अप्लाई किया था, इसलिए सोशल डार्विनिज्म वी टेक विद हर्बर्ट स्पेंसर. नेक्स्ट, अकॉर्डिंग टू कार्ल मार्क्स. नाउ ध्यान से इस क्वेश्चन को पहले पढ़ो, डोंट बी इन अ हरी. कार्ल मार्क्स के हिसाब से ये एक सब्जेक्टिव फीलिंग होता है जहां पे लोग पावरलेस फील करते हैं, अपने आप को अकेला फील करते हैं. दे फील कि ये इकोनॉमिक सिस्टम इन लोगों को डिप्राइव कर रहा है फ्रॉम देयर लेबर एंड द फ्रूट्स ऑफ देयर लेबर. एनोमी, एलियनेशन, सरप्लस वैल्यू, क्लास स्ट्रगल. सबसे पहली बात, एनोमी इज अ टर्म बाय डर्कहाइम, सो एनोमी तो नहीं होगा. बाकी तीनों टर्म्स कार्ल मार्क्स के हैं, लेकिन इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? टेल मी. क्वेश्चन नंबर 44. वेरी गुड, 50 मोर क्वेश्चंस टू गो, नो स्टूडेंट विल लीव. द करेक्ट आंसर इज एलियनेशन, सरप्लस वैल्यू, क्लास स्ट्रगल के बारे में ये क्वेश्चन नहीं बोल रहा है. नाउ दोज ऑफ यू हु डोंट नो, एलियनेशन 4 टाइप्स के होते हैं, फ्रॉम लेबर, प्रोडक्शन प्रोसेस, लेबर या फिर हम लोग प्रोडक्ट भी बोल सकते हैं, एलियनेशन फ्रॉम सेल्फ एंड स्पीशीज बींग. अगर आप लोगों को एलियनेशन के बारे में नहीं पता, लास्ट ईयर मैंने एक 10 मिनट का वीडियो बनाया था एलियनेशन पे, एवरीथिंग अबाउट एलियनेशन, प्लीज वॉच दैट. क्वेश्चन नंबर 45, क्रिटिकल थियरी बोल के जो थियरी है ये कौन से स्कूल ऑफ सोशोलॉजी से रिलेटेड है? लंडन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, फ्रैंकफर्ट स्कूल, दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, कैम्ब्रिज स्कूल.
वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज फ्रैंकफर्ट स्कूल, वेरी इजी, जहां पे हमारे काफी सारे थिंकर्स हैं, एडोर्नो, हॉर्कीमर, मार्कसे, हेबरमास, ये सारे लोग फ्रैंकफर्ट स्कूल से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 को ध्यान से पढ़ो, इट्स एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इट रेफर्स टू द मेथड दैट पीपल यूज टू मेक सेंस ऑफ द वर्ल्ड अबाउट देम। हमारे एवरीडे लाइफ को समझने के लिए जो मेथड हम यूज करते हैं इन चीज को पढ़ने के लिए, व्हाट डू वी कॉल इट? एथनोमेथोडोलॉजी, फेनोमेनोलॉजी, सोशियोलॉजी ऑफ नॉलेज, सोशियोलॉजी ऑफ प्रैक्टिस। देयर आर मेनी स्टूडेंट्स हु मेक मिस्टेक और कंफ्यूज बिटवीन एथनोमेथोडोलॉजी एंड फेनोमेनोलॉजी। प्लीज डोंट मेक दैट मिस्टेक। द करेक्ट आंसर इज एथनोमेथोडोलॉजी। यहाँ पे मेथड क्वेश्चन में लिखा ही है। एवरीडे लाइफ के बारे में अगर हम कोई मेथड यूज कर रहे हैं, वी कॉल इट एथनोमेथोडोलॉजी। नेक्स्ट, कॉन्सेप्ट ऑफ हेजीमोनी वाज गिवन बाय हु? क्वेश्चन नंबर 47 बोल रहा है कि हेजीमोनी का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? क्लार्क, बीबी लॉयड, मैक्स वेबर, एंटोनियो ग्राम्शी। दिस इज अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन। द करेक्ट आंसर इज एंटोनियो ग्राम्शी, हु वाज एन इटालियन नियो मार्क्सिस्ट। उनके किताब का नाम है प्रिजन नोटबुक्स। वेरी गुड, प्रिजन नोटबुक्स इज द नेम ऑफ हिज बुक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47 ध्यान से देखो, 48। इट रेफर्स टू अ सेट ऑफ आइडियाज अबाउट द नेचर ऑफ मैन, द नेचर ऑफ सोसाइटी एंड हाउ लाइफ इज और ऑट टू बी। इट मे बी स्ट्रक्चर्ड और मे रिफ्लेक्ट अंडरलाइन फीलिंग्स एज वेल। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, ये एक ट्रिकी क्वेश्चन है। रीड द क्वेश्चन केयरफुली। सेट ऑफ आइडियाज होता है अबाउट नेचर ऑफ मैन, यानी कि इंसान कैसा है, सोसाइटी कैसा है, लाइफ को कैसे होना चाहिए। ये बहुत स्ट्रक्चर्ड भी हो सकता है या फिर हमारा अंडरलाइन फीलिंग्स भी बता सकता है। आइडियोलॉजी, मेथड, टेक्निक ऑफ डेटा कलेक्शन, केस स्टडी। वेरी गुड, वेरी गुड, मोस्ट ऑफ यू आर गिविंग द करेक्ट आंसर। द करेक्ट आंसर टू क्वेश्चन नंबर 48 इज आइडियोलॉजी। इंसान का थिंकिंग प्रोसेस क्या होता है, लोग कैसे क्या सोचते हैं। यस, नथिंग टू डू विथ ये सब, बाकी ऑप्शंस बस कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। नेक्स्ट, द कॉन्सेप्ट ऑफ इंफॉर्मेशन सोसाइटी किसने दिया था? इंफॉर्मेशन सोसाइटी को हम लोग दूसरे भाषा में नेटवर्क सोसाइटी भी बोलते हैं। हु गेव दिस कॉन्सेप्ट? मैनुअल कैस्टल्स, स्टुअर्ट हॉल, एंथनी गिडेंस, गॉफमैन। वेरी इजी क्वेश्चन। वेरी गुड, वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज मैनुअल कैस्टल्स। अगर कीवर्ड्स का वीडियो देखा है तो आपको पता होगा, बार बार बोल रही हूँ, जो भी स्टूडेंट्स हैं मेरे, कीवर्ड्स का वीडियो नहीं देखा है तो जरूर देखो। Who coined the term risk society? Risk society शब्द को coined किसने किया था? Jessop B, Poulantzas, Lyotard, Ulrich Beck. Very easy question. Risk society के बारे में सबसे पहले Ulrich Beck ने कहा था, जो कि later Anthony Giddens ने इसके साथ काम किया था, लेकिन सबसे पहले ये आता है Ulrich Beck से। Clear? Next question. The concept, yes, very good. The concept of post-industrial society was given by who? यहाँ पे majority questions keywords से आ रहे हैं। Post-industrial society का concept सबसे पहले दिया था Daniel Bell ने। Daniel Bell और Alain Touraine ने मिलके ये concept दिया था। Guys, जो भी मैं extra notes लिखती हूँ अपने notebooks में, ये जरूर लिख लीजिए, because they are very very important. इनमें से कौन सा बुक बी आर अंबेडकर ने लिखा था? कास्ट इन मॉडर्न इंडियन सोसाइटीज, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, कास्ट्स ऑफ माइंड, कास्ट क्लास एंड पावर। अब इस क्वेश्चन का आंसर के साइड बाय साइड आपको मुझे बाकी किताबों के ऑथर्स का नाम भी बोलना है। लेट मी सी हाउ मेनी ऑफ यू, यस, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज एनिहिलेशन ऑफ कास्ट। लेकिन साथ ही साथ मुझे ये बताओ कि बाकी ने किस बाकी कॉन्सेप्ट किसने दिया है। वेरी गुड, वेरी गुड, कास्ट इन मॉडर्न इंडिया एंड एसेज आई थिंक इज ऑफ श्रीनिवास इफ आई एम नॉट रॉन्ग। कास्ट ऑफ माइंड इज बाय निकोलस डक्स। कास्ट क्लास एंड पावर इज बाय आंद्रे बेते। नाउ नेक्स्ट, अकॉर्डिंग टू हिम इन इंडियन ट्राइब्स
ट्राइब्स आर पेजेंट, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो। इस इंसान ने कहा था कि इंडिया में जो ट्राइब्स होते हैं वो पेजेंट की तरह ही होते हैं। जीएस घुड़े, एल्विन वेरियर, एल्विन आंद्रे बेते, ए के कुमारस्वामी। सो रीड द क्वेश्चन केयरफुली एंड आंसर। दिस इज समथिंग अनकॉमन जो कि पहले हमने नहीं देखा है। इंडियन ट्राइब्स को पेजेंट किसने कहा था? वेरी गुड, वेरी गुड, मोस्ट ऑफ यू आर गिविंग करेक्ट आंसर। यस, वेरी गुड। एनी ऑफ यू हु हैव अटेंडेड माय क्लास ऑन ट्राइब्स, इवन द फ्री क्लासेस, विल नो द आंसर। यस, वेरी गुड, राइट। डोंट लीव, नोबडी इज लीविंग, देयर आर 50 मोर क्वेश्चंस लेफ्ट। यस, द करेक्ट आंसर इज आंद्रे बेते। नाउ दिस इज समथिंग व्हिच इज अनकॉमन, अ लॉट ऑफ पीपल डू नॉट नो, डोंट मेक दिस क्वेश्चन रॉन्ग। जीएस घुड़े ने इंडियन ट्राइब्स को बैकवर्ड हिंदूज कहा था, पेजेंट नहीं कहा था। वेरियर एल्विन ने पेजेंट्री पे कोई काम नहीं किया है। इट इज आंद्रे बेते जो कहते हैं कि इंडिया में पेजेंट और ट्राइब्स में काफी ज्यादा सिमिलैरिटी हमें दिखाई देता है। यस, नेक्स्ट, मैकिम मैरियट ने दो कॉन्सेप्ट्स दिया है इंडिया में। वो दो कॉन्सेप्ट किस क्या क्या है? मॉडर्नाइजेशन, ट्रेडिशनलिज्म, हिंदुइज्म एंड इस्लामाइजेशन, पेरोकियलाइजेशन एंड यूनिवर्सलाइजेशन, मैकनाइजेशन एंड स्पेशलाइजेशन। टेल मी, क्या होगा इसका आंसर? वेरी गुड, वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज पेरोकियलाइजेशन एंड यूनिवर्सलाइजेशन। बहुत बार मैंने आपको इनका मीनिंग समझाया है, फाउंडेशन क्लासेस में भी इनका मीनिंग्स मैंने आपको पढ़ाया है, सो डोंट मिस देम। अगर कोई भी आप लोगों को डाउट है एटसेट्रा, यू कैन ऑलवेज आस्क मी लेटर रिलेटेड टू दीज क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 55 को ध्यान से देखो। 55 में यहाँ पे आपको कुछ फीचर्स बताया गया है, आपको बताना है ये कौन से टर्म के फीचर्स हैं। साइजेबल अमाउंट ऑफ एरेबल लैंड होल्डिंग, इन लोगों के पास लैंड होता है, बहुत सारे मेंबर्स होते हैं, लोकल हायरार्की में भी इनका पोजीशन बहुत ज्यादा होता है। संस्कृताइजेशन, ब्राह्मणाइजेशन, वेस्टर्नाइजेशन, डोमिनेंट कास्ट। वेरी इजी क्वेश्चन, ये एम एच श्रीनिवास के डोमिनेंट कास्ट के फीचर्स हैं, जिनके टोटल उन्होंने 5 फीचर्स दिए थे। इनमें से कुछ ही फीचर्स यहाँ पे मेंशन है, बट अदरवाइज यू पीपल नीड टू रिकॉल ऑल द 5 फीचर्स ऑल टुगेदर। क्लियर, लेट्स सी द नेक्स्ट वन। क्वेश्चन नंबर 56 आपसे पूछ रहे हैं, होमो हायरार्किकस किताब किसने लिखा है? यस, वेरी गुड। ट्राइब वाला क्लास, जो स्टूडेंट्स फ्री स्टूडेंट्स हैं, आप लोग मेरे लास्ट ईयर स्पेशल क्लासेस से ट्राइब वाले क्लासेस देख सकते हो। इस बार मैंने फ्री क्लास नहीं लिया है, अगर आपको चाहिए मैं टेलीग्राम में बता सकती हूँ। ओके, नेक्स्ट, होमो हायरार्किकस बुक लुई दुमो का है। वेरी इजी क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो। इट रेफर्स टू अ रेंज ऑफ पॉलिटिकल एक्टिविटीज, जहां पे लोग शेयर्ड एक्सपीरियंसेस करते हैं, अपने पर्टिकुलर मार्जिनलाइज्ड ग्रुप के बारे में बात करते हैं एटसेट्रा। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ के समझो, यानी कि ये कुछ पॉलिटिकल एक्टिविटीज हैं जहां पे लोग अपने जो शेयर्ड आइडेंटिटीज होते हैं, जैसे जेंडर, रेस, एथनिक ग्रुप, इन सारे आइडेंटिटीज को यूज करके अपना पॉलिटिकल एक्टिविटीज करते हैं। मास स्ट्रगल, रेबेलियन, सोशल रिफॉर्म, आइडेंटिटी पॉलिटिक्स। यस, वेरी गुड, मोस्ट ऑफ यू हैव गिवन द करेक्ट आंसर। द करेक्ट आंसर, वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज आइडेंटिटी पॉलिटिक्स। 26 थिंकर्स का वीडियो का लिंक आई थिंक अब तक मैंने 100 बार शेयर कर दिया है टेलीग्राम में, अगर फिर भी आप लोग फॉलो नहीं कर पाते हैं, मैं कुछ नहीं कर सकती, जाके टेलीग्राम में ढूंढिए। द करेक्ट आंसर इज आइडेंटिटी पॉलिटिक्स। क्वेश्चन नंबर 58, ध्यान से क्वेश्चन को पहले पढ़ो फिर आंसर करो। दीज टर्म्स आर वेरी नियर बाय। इट्स अ सस्टेन्ड कलेक्टिव एक्शन, यानी कि बहुत दिनों से चलते आ रहा है, मोस्टली स्टेट के खिलाफ होता है, या फिर आप कुछ चीज डिमांड कर रहे हो स्टेट पॉलिसी के थ्रू। इट मस्ट बी मार्क्ड विद सम काइंड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, लोग आपस में अपने आप को ऑर्गेनाइज करते हैं, लीडरशिप में लाते हैं, शेयर्ड ऑब्जेक्टिव आइडियोलॉजीज शेयर करते हैं। सोशल मूवमेंट, सोशल चेंज, मोबिलाइजेशन, सोशल एक्शन, दीज टर्म्स आर वेरी नियर बाय कॉन्सेप्ट्स, बट डोंट गेट कंफ्यूज गाइज, द करेक्ट आंसर इज सोशल मूवमेंट। द करेक्ट आंसर इज सोशल मूवमेंट्स, ये सारे के सारे फीचर्स हैं सोशल मूवमेंट्स के। सो अलॉन्ग विद दिस क्वेश्चन प्लीज बाय हार्ट द फीचर्स एज वेल।
झारखंड मूवमेंट किस बारे में था? ये क्वेश्चन हमने रिसेंटली पीजीटी पेपर में भी सॉल्व किया है। आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू रिकॉल। झारखंड मूवमेंट सेपरेट स्टेट के लिए था, फॉरेस्ट राइट्स के लिए था, ह्यूमन राइट्स, ट्राइबल राइट्स। नाउ झारखंड मूवमेंट बाद में जाके तो सेपरेट स्टेट हुआ, बट इनिशियली दिस मूवमेंट वॉज अबाउट फॉरेस्ट राइट्स। लोगों को फॉरेस्ट राइट्स नहीं मिल रहा था, पीपल वेर नॉट गेटिंग इक्वल राइट्स ओवर फॉरेस्ट। लेटर झारखंड मूवमेंट रिजल्टेड इन सेपरेट स्टेट, बट इनिशियली इट स्टार्टेड ओवर द फाइट फॉर सोशल रिसोर्सेज। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 60। ये एक ऐसा कंज्यूमर प्रोडक्ट है जिसके बारे में बहुत कंट्रोवर्सी आया था और कुछ दिनों के लिए ये बैन भी कर दिया था क्योंकि ये फूड सेफ्टी नॉर्म्स नहीं मान रहा था। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? अमूल बटर, कैडबरी मिल्क चॉकलेट, मैगी, मदर डेयरी मिल्क। इट्स अ वेरी वेरी फेमस इवेंट दैट हैपेंड इन इंडिया। द करेक्ट आंसर इज मैगी। बहुत टाइम तक मैगी बैन हो गया था क्योंकि ये लोग मसाले में लेड डाल रहे थे। यस, वेरी गुड। लेट्स सी द नेक्स्ट वन। क्वेश्चन नंबर 61 इज आस्किंग द नोशन ऑफ टाइम स्लेवरी। टाइम स्लेवरी हम लोग किसे बुलाते हैं? टाइम्स ने स्लेवरी के बारे में कहां बोला था? कंस्ट्रक्शन साइट पे जो लोग काम करते हैं उनको स्लेव बुलाया था, टाइम स्लेव, या फिर जो लोग आईटी सेक्टर में काम करते हैं उनको बुलाया था, जो लोग ब्रिक क्लेन यानी कि जो पत्थर या फिर जो ईंट बनाते हैं उनको बोला था, या फिर जो लोग स्कूल में काम करते हैं उनको बोला था? टाइम स्लेवरी फॉर दो स्टूडेंट्स हु डोंट नो, ये इंफॉर्मेशन सेक्टर के जो लोग आजकल आईटी सेक्टर में काम करते हैं उनको टाइम्स आजकल का स्लेव बुलाता है। देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन पहले जमाने के स्लेव्स एंड आजकल के स्लेव्स। जो लोग आईटी सेक्टर में काम करते हैं दे आर ऑल्सो वन टाइप ऑफ स्लेव्स ओनली, सो प्लीज नोट इट डाउन। क्वेश्चन नंबर 62। यान ब्रेमन ने फुट लूज लेबर का कॉन्सेप्ट यूज किया था। अब ये फुट लूज लेबर का क्या है मीनिंग? माइग्रेंट वर्कर्स, प्रोफेशनल वर्कर्स, ब्यूरोक्रेट्स, कॉल सेंटर वर्कर्स? वेरी इजी क्वेश्चन, द करेक्ट आंसर इज माइग्रेंट। फुट लूज यानी कि ये लोग फिक्स नहीं होते हैं, एक जगह से दूसरे जगह तक शिफ्ट करते रहते हैं काम के लिए, इसलिए यान ब्रेमन ने उन्हें फुट लूज लेबरर बुलाया था। यस, लेट्स सी द नेक्स्ट वन। नक्सलबारी क्या है? इट्स ए माओइस्ट मूवमेंट, एक ट्राइबल मूवमेंट है, विलेज इन वेस्ट बंगाल, विलेज इन आंध्र प्रदेश। ये क्वेश्चन क्वाइट ट्रिकी है, आपको कंफ्यूज करने के लिए बोला जा रहा है। दिस क्वेश्चन इज नॉट अबाउट नक्सलबारी मूवमेंट। ये मूवमेंट पे नहीं है क्वेश्चन। क्वेश्चन सिंपली बोल रहा है नक्सलबारी है क्या। नक्सलबारी वेस्ट बंगाल का एक विलेज है। Will you remember this, guys? अगर क्वेश्चन में होता कि नक्सलबारी मूवमेंट क्या है तो फिर हम लोग माओइस्ट मूवमेंट टिक करते। क्लियर? नेक्स्ट, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो। इट्स अ प्रोसेस जहां पे हम इंफॉर्मेशन को पहले यूनिवर्सल बाइनरी कोड में कन्वर्ट करते हैं, धीरे धीरे उनको हम लोग कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज में भी यूज करते हैं। यानी कि जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अभी मैं आप लोगों के साथ क्लास ले रही हूँ जहां पे सारे इंफॉर्मेशन मैंने बाइनरी कोड या फिर कंप्यूटर के थ्रू हम लोग देख रहे हैं। इसका करेक्ट आंसर है डिजिटलाइजेशन। कोई भी इंफॉर्मेशन को अगर हम लोग बाइनरी कोड में डिवाइड करते हैं या फिर कन्वर्ट करते हैं उसे हम लोग डिजिटलाइजेशन बोलते हैं। प्लीज रिमेंबर, डू नॉट कंफ्यूज इट विद कंप्यूटराइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन, डाइवर्सिफिकेशन। ये नहीं होगा करेक्ट आंसर। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 65 अगेन रिलेटेड टू साइंस एंड टेक। रीड इट वेरी वेरी केयरफुली। ये एक थिन ग्लास, एक ग्लास का स्ट्रैंड होता है, बहुत पतला होता है, जिसके थ्रू बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन पास होता है और बहुत जल्दी पास होता है। द करेक्ट आंसर इज ऑप्टिक फाइबर। जिनको नहीं पता था दैट जो वाईफाई के वायर्स होते हैं, हम लोग जो इंटरनेट के वायर्स यूज करते हैं उसमें ऑप्टिक फाइबर यूज होता है, सो दैट हमारा जो स्पीड है वो और भी ज्यादा हो। सो दो तरीके के वायर्स होते हैं, एक कॉपर वायर होते हैं, दूसरा ऑप्टिक फाइबर वायर होता है। ऑप्टिक फाइबर वायर से जो स्पीड होता है हमारा वो और भी ज्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 66 इज आस्किंग यू। ये एक अग्रेरियन स्ट्रगल था रूरल एरियाज में जो कि बंगाल में हुआ था। तेलंगाना मूवमेंट, तिभागा मूवमेंट, वॉर्ली ट्राइबल रिवोल्ट, कोल रिवोल्ट? वेरी इजी क्वेश्चन, द करेक्ट आंसर इज तिभागा मूवमेंट। तेलंगाना ऑफ कोर्स इज नॉट इन बंगाल एंड वॉर्ली इज इन महाराष्ट्र, तो ये भी हमारा कैंसिल हो गया। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67। ये जो विविध भारती है, ये विविध भारती क्या है? एक हिंदी मूवी है,
एंटरटेनमेंट चैनल ऑफ ऑल इंडिया रेडियो, अ प्रोग्राम इन दूरदर्शन, विमेन फ्रीडम फाइटर। विविध भारती एक, अगर आप लोगों को नहीं पता, ये हमारे ऑल इंडिया रेडियो का एक चैनल है जहां पे पहले के जमाने में सॉन्ग्स, न्यूज, ये सारे चीजें आया करते थे। क्लियर। हिंद स्वराज किसने शुरू किया था? जवाहरलाल नेहरू, एस सी बोस, एम के गांधी, राजेंद्र प्रसाद। वेरी वेरी इजी क्वेश्चन। एक चीज मैं बता दूं गाइस, ये 2016 का पेपर है जो कि बहुत इजी था, लेकिन 2017, 18, 19, 20 ये सारे पेपर्स काफी डिफिकल्ट है। सो डोंट बी इन दैट बबल कि ये सारे पेपर्स ऐसे ही होने वाले हैं। द करेक्ट आंसर इज एम के गांधी। क्वेश्चन नंबर 69। इट रेफर्स टू द ट्रांसमिशन ऑफ कस्टम्स एंड प्रैक्टिसेस फ्रॉम वन सोसाइटी टू अनादर। एक सोसाइटी से दूसरे सोसाइटी में अगर ट्रांसमिट हो रहा है कल्चर, उसे हम क्या बुलाते हैं? ए कल्चरेशन, ए सिमिलेशन, सोशल चेंज, डिफ्यूजन। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें गलती करते हैं। ए कल्चरेशन नहीं होगा, ट्रांसमिट या फिर ट्रांसफर वर्ड इज द की वर्ड फॉर डिफ्यूजन। क्वेश्चन नंबर 70। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ग्रास रूट डेमोक्रेसी कौन से अमेंडमेंट पे दिया हमें? कौन से अमेंडमेंट पे हमारा ग्रास रूट डेमोक्रेसी यानी कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन मिला? द करेक्ट आंसर इज 73rd अमेंडमेंट। अर्बन के लिए 74th अमेंडमेंट। क्लियर। वेरी इजी क्वेश्चन। लेट्स सी द नेक्स्ट वन। क्वेश्चन नंबर 71 आपसे पूछ रहा है, जब लोग पेंसिल बनाते हैं, पेंसिल में क्या यूज होता है? ग्रेफाइट, चारकोल, ब्लैक इंक, सिलिकॉन। पेंसिल में इनमें से कौन सा यूज होता है? ग्रेफाइट, चारकोल, ब्लैक इंक, सिलिकॉन। द करेक्ट आंसर इज ग्रेफाइट। ओके, डू नॉट गो विद चारकोल और ब्लैक इंक और सिलिकॉन। नेक्स्ट, व्हाट आर द मशीन्स यूज्ड टू चेक द प्रोग्रेस ऑफ अनबॉर्न बेबीज? एक मदर के वूम के अंदर बेबीज का क्या हालत है, उसको जानने के लिए हम लोग कौन सा मशीन यूज करते हैं? एंजियोग्राफी मशीन, अल्ट्रासाउंड मशीन, एक्सरे मशीन, एमआरआई स्कैन। दिस इज अ वेरी इजी क्वेश्चन। द करेक्ट आंसर इज अल्ट्रासाउंड, जिसे हम लोग सोनोग्राफी भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, फॉर विच ऑफ द फॉलोइंग डिसिप्लिन नोबेल प्राइज दी जाती है? इनमें से कौन से डिसिप्लिन के लिए लोगों को नोबेल प्राइज मिलता है? लिटरेचर, पीस, इकोनॉमी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, फिजियोलॉजी, मेडिसिन, ऑल ऑफ द अबव। दिस इज अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन। द करेक्ट आंसर इज ऑल ऑफ द अबव। सारे के सारे फील्ड में, लिटरेचर, पीस, इकोनॉमी, फिजिक्स, इन सबके फील्ड में लोगों को नोबेल प्राइज मिलता है हर साल। क्वेश्चन नंबर 74। ये जो ट्रीटी ऑफ सेरिंगपट्टनम हुआ था, ये किन लोगों के बीच में ये ट्रीटी साइन हुआ था? हैदर अली एंड लॉर्ड माउंटबेटन, टिपू सुल्तान एंड लॉर्ड कॉर्नवालिस, मराठास एंड निजाम, टिपू सुल्तान एंड औरंगजेब। नाउ दो स्टूडेंट्स हु डोंट नो, प्लीज नोट इट डाउन। दीज आर सम स्टैटिक जीके जो कि जामिया के पेपर में हर साल आता है। द करेक्ट आंसर इज टिपू सुल्तान एंड लॉर्ड कॉर्नवालिस। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 75। इनमें से कौन से रिफॉर्म के साथ हम लोग सर सईद अहमद खान को एसोसिएट करते हैं? सती एबॉलिश करने में, वीडो रिमैरिज करने में, प्रमोशन ऑफ वेस्टर्न स्टाइल एजुकेशन, एबॉलिशन ऑफ कास्ट सिस्टम। इनमें से कौन सा रिफॉर्म सर सईद अहमद खान ने लिया था? वेरी गुड। द करेक्ट आंसर इज प्रमोटिंग वेस्टर्न स्टाइल एजुकेशन, स्पेशली इन इंडियन सोसाइटी एंड स्पेशली इन द मुस्लिम कम्युनिटी। प्लीज रिमेंबर, इनफैक्ट ही इज द फाउंडर ऑफ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एज वेल। क्वेश्चन नंबर 76। हु वन द एशिया कप क्रिकेट इन 2016? दिस इज प्रोबेबली वो 2016 का जीके क्वेश्चन था। अब मुझे नहीं पता 16 में किसने जीता था, ये क्वेश्चन आप लोग अपने आप फाइंड कर सकते हो। ये क्वेश्चन इज जस्ट एन एग्जाम्पल कि किस तरीके के जीके क्वेश्चंस 2016 में आ चुके हैं। सो रिसेंटली भी कुछ करंट अफेयर्स आपको पूछा जा सकता है यहाँ से। सो अकॉर्डिंगली प्लीज सी, आई डोंट नो द आंसर, बांग्लादेश, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, सो यू कैन फाइंड आउट और प्रोबेबली कैन टेल मी इन द कॉमेंट्स। क्वेश्चन नंबर 77, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये जो प्रधानमंत्री जनधन योजना है, इसके पीछे इसका प्राइमरी एम क्या था? प्रमोटिंग फाइनेंशियल इंक्लूजन इन कंट्री, हेल्पिंग द एससी एसटी सेक्शन, प्रमोटिंग जेंडर इक्विटी,
प्रोवाइडिंग गैस सब्सिडी, इट इज अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन. जन धन यानी कि इट डील्स विथ वेल्थ ऑब्वियसली. सो द करेक्ट आंसर इज नंबर ए, प्रमोटिंग फिनेंशियल इंक्लूजन इन द कंट्री. क्लियर. नेक्स्ट, इनमें से कौन सी इंडियन सिटी को हम लोग पित्तल नगरी या फिर ब्रास सिटी भी बुलाते हैं? ये चीज मैंने रिसेंटली आप लोगों को जीके क्लास में पढ़ाया है. सारे शहरों का निकनेम्स भी मैंने आपको दिया है, लखनऊ, आगरा, मुरादाबाद, जयपुर. इनमें से किसे हम लोग पित्तल नगरी या फिर ब्रास सिटी भी बुलाते हैं? वेरी गुड, वेरी गुड. द करेक्ट आंसर इज मुरादाबाद. आगरा इज ऑल्सो काइंड ऑफ नोन. आगरा और कानपुर, दीज हैव लिंक्स विथ लेदर. जयपुर इज पिंक सिटी, देयरफॉर द करेक्ट आंसर इज मुरादाबाद. क्वेश्चन नंबर 79. इट वॉज अ सेलिब्रेशन ऑफ आर्ट ऑफ लिविंग. 35 years of service, Art of Living, हमें पता है it's a very big religious congregation in India, जहाँ पे 35 years celebrate किया गया था 2016 में. तो 2016 में उस Art of Living का event जो हर जगह पे हुआ था इंडिया में, उसका क्या नाम था? World Cultural Festival, सूरज कुंड क्राफ्ट मेला, World Trade Fair, ताज महोत्सव. मुझे ये स्पेसिफिकली इसलिए याद है क्योंकि that time I was in JNU when this event was getting celebrated. The correct answer is World Cultural Festival. Next, question number 80 aapse pooch raha hai. In which American TV show Indian actress Priyanka Chopra was recently seen? This is a very easy question. The correct answer is Quantico. Priyanka Chopra ne Quantico mein act kiya tha. Question number 81, again something related to some recent GK question. She is the first women boxer to have won Olympic bronze medal in 2012 in London. Olympic bronze medal kisne jeeta tha 2012 mein? Again, this is something that I have to search because even I don't know. These are related to the GK questions of those times. So that means ki जो रीसेंट आपके क्वेश्चंस हैं वो भी आप लोगों को देखना पड़ेगा फ्रॉम इंडिया. क्लियर? यस, राइट. द करेक्ट आंसर इज मैरी कॉम. यस, रिसेंटली ऑल्सो देर आर मच मोर न्यूज ऑन दिस, बट देन रिमेम्बर अभी तक तो क्वेश्चन पेपर बन गया होगा जामिया का. सो फिर जो रीसेंट हमारा जो ओलंपिक के हमारे रिजल्ट्स है वहां से क्वेश्चन आना मुश्किल है, बट इवन देन आई वुड सजेस्ट कि थोड़ा बहुत ओलंपिक्स के बारे में पढ़ के जाना, स्पेशली कहाँ पे हो रहा है, क्या है इस बार का मोटो, दीज थिंग्स प्लीज एक बार जरूर देख लेना. क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82. द चाइनीज बुद्धिस्ट पिलग्रिम हुआनसांग हु विजिटेड इंडिया ड्यूरिंग विच पीरियड? नाउ गाइज, ये क्वेश्चन मैंने एग्जैक्टली फाउंडेशन में आप लोगों को पढ़ाया था, लिस्ट ऑफ ट्रैवलर्स के क्लास में. द करेक्ट आंसर इज चंद्रगुप्त मौर्य. उनके टाइम में ये सारे विजिटर्स हमारे, या फिर विजिटर्स या फिर हम लोग बोल सकते हैं ट्रैवलर्स, इंडिया में आए थे. क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 96. व्हाट वाज द नेम ऑफ द रिलीजन जो कि मुगल रूलर अकबर ने दिया था? दीन ई तालिम, भक्ति, सूफी, दीन ई इलाही. वेरी इजी क्वेश्चन. Yes, very good. Yes, the correct answer is Din-e-Ilahi. It's a syncretic religion which was propagated by Akbar, which believed in the syncretism of all the religions. Yes. Acha, now next question dekh lete hain kya hai. आई थिंक यहाँ पे एक पेज हमारा मिसिंग है क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट 82 के बाद 96 आ गया है. यस, वन पेपर इज मिसिंग यहाँ पे, वन पेज. कोई बात नहीं, जो पेज मिसिंग है आई विल ट्राई एंड सर्च वो कहीं और है कि नहीं. वन पेज इज मिसिंग. सो जो भी पेज मिसिंग है मैं ढूंढूंगी उसको, अगर मिल जाता है नेक्स्ट मैराथन क्लास में आई विल इंक्लूड दैट. क्लियर? नेक्स्ट, these are unwritten traditional literature in the form of stories, proverbs, legends, songs. किसी सोसाइटी के ये सारे चीजें जैसे कि जो कि अनरिटन है, नहीं लिखा हुआ है, ट्रेडिशनल लिटरेचर है जो कि गानों के थ्रू, स्टोरीज के थ्रू हम पास ऑन करते हैं, फैशन, फोकवेज, फोकलोर, फेटिशिज्म. वेरी गुड, वेरी गुड. द करेक्ट आंसर इज फोकलोर.
The unsolved papers are already there in my Telegram channel. I have stopped sharing the PDFs of YouTube sessions, तो आप लोगों को directly YouTube से ही देखना पड़ेगा. Next, famous sentence, one is not born a woman, one becomes a woman. ये famous statement किसने दिया था? Simone de Beauvoir, Margaret Mead, Esther Bozerab, Emma Goldman. Very very easy question. The correct answer is Simone de Beauvoir. Famous, जब मैंने feminism का class लिया था तभी मैंने आप लोगों को ये पढ़ाया था. वेरी गुड. क्वेश्चन नंबर 19 इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. 99 ध्यान से देखो. अ वाइफ कैन ऑब्टेन डिवोर्स फ्रॉम हस्बैंड प्रोवाइडेड ही अग्रीज टू हर प्रपोजल. अगर वाइफ हस्बैंड से डिवोर्स इनिशिएट कर रही है तो मुस्लिम डिवोर्स के टाइप्स में ये किस में आता है? तलाक, निकाह, मुबारक, खुला. वेरी गुड. The correct answer is khula, जब women initiate करते हैं. Mubarak means mutual divorce, nikah means marriage, और talaq वो होता है जो husband के side से आता है. Clear? Question number 100. ये एक American term है. जो लोग workers service industry में काम करते हैं उनके लिए ये term आया था. Pink collar, white collar, red collar, blue collar. अमेरिकन टर्म जो कि सर्विस इंडस्ट्री के वर्कर्स के लिए यूज किया जाता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? वेरी इजी क्वेश्चन. यस, नाउ आई कैन सी मेनी ऑफ यू आर कंफ्यूज्ड. गाइस, सर्विस सेक्टर में, गाइस सर्विस सेक्टर का मीनिंग क्या है? What is the meaning of service sector? बहुत सारे students गलती कर रहे हैं, यही तो मैं देख रही हूँ. मुझे लगा ये question आसान है, सबको ये question आता होगा, but I can see that many of you are giving wrong answer to this. Many of you are giving wrong answer. Guys, service industry, यही तो आप लोग white collar और blue collar में कैसे confuse कर गए. Service industry में कौन कौन से लोग आते हैं? The professional people. The professional people who come under service industry such as IT sector, etc. तो ये हमारा white collar हुआ ना. Blue collar हमारा manual worker के लिए होता है, जो छोटे मोटे काम करते हैं, हाथ से काम करते हैं, उनके लिए हम लोग blue collar use करते हैं. White collar is nothing but the American term for the IT sector. Clear? Very good. So please don't make this mistake. And in case you people have any doubts in this class, whichever questions we have solved, you can always point it out and I will solve it in the next class. So next class hamara 11 PM ko hai. Koi bhi doubtful question clarification mein 11 PM ke class mein hi share karungi. Clear? So thank you so much. See you people later. Bye everyone. And don't forget to like the class. Bye.